السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الأشياء ويبقى بعد فناء الأشياء تفرد بالأولة والقدم ووسمع كل شيء ما داه بالفناء والعدم كما قال عز شانه كل شيء هالك إلا وجهه وكل نفس ذائقة الموت وقال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعزب عنه معصية العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينعظ في ملكه ولا يضاد في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء كيف يشاء تعذيب المسيحين عادل واف تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وعلى الهدى المهدين من ركب سفينتهم نجا واهتدى ومن تخلف عن هذا الله فغرق وهوى أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى فإن أهل أمتين وعروة وسكى وبمبادرتكم الموت قبل حلوله وإعداد العمل الصالح قبل نزوله فإنه وارد واقع نازل وإن تفر منه كنتم في بروج مشيدة الله الله عباد الله فإن كل حي في الدنيا إلى فناء وكل مدة فيها الانتهاء فما أجبا كيف هذه الغفلة وإنما نحن كركب وقوم من أبناء السبيل سيضرب عليهم تبل الرهيل فيرتهلون عما قليل وأصفى إلى متى تلقى الرغدة ونحن في دار بالبلاء المعفوفة وبالغدر معروفة إنا أحسن الحديث وأبلغ الموعظة كتاب الله آج کی حدیث ہمارے اور آپ کے گیارہویں امام امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام امام فرماتے ہیں کہ لڑائی مت کرو لڑائی مت کرو کیوں جھگڑے لڑائی کرنے کی وجہ سے احترام ختم ہو جائے گا اور ہنسی اور مذاق نہ کرو ورنہ لوگ تم سے گستاخی سے پیش آئیں گے اور آگے امام فرماتے ہیں کہ جو مومن جو اپنے مومن بھائی کو اکیلے میں نصیحت کرتا ہے تنہائی میں نصیحت کرتا ہے وہ یہ سمجھئے کہ اس کی عزت اور اس کی شان کو بلند کرتا ہے لیکن جو اپنے مومن کو علل اعلان نصیحت کرتا ہے وہ ایسا ہے کہ اپنے بھائی کو رسوا اور ذلیل کرتا ہے بس اللہ کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ پروردگار ہم سب کو امام کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما ہمارے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله الذي لا إله إلا هو الحليم الكريم غافر الذنب وقابل التوب وهو الغفور الرحيم. سبحان من سبقت رحمته غضبه وبسطل يدينا بالرحمة. سبحان من لم يكلف نفسا إلا دون وسعها وعفى عن السيئات ولم يجاوز بها. سبحان من لا يزداد ولا معاصي العباد إلا كرما وجودا ولا كثرة الذنوب إلا عفوا وصفحا. نشهد أن لا إله إلا الله ولا توف ولا العباد بجوده والأواد ولا المذنبين بحلمه. ونشهد أن محمدا نبيه وحبيبه سيد المرسلين وشفيع المذنبين بعثه رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وآل الداعين إلى سبيل الله بالحكمة والموعظة الحسنة قادة الأمم وأولياء النعم ومعادن الرحمة. أوصيكم عباد الله بالتوبة عما سلف من ذنوبكم والإنابة عن الأوزار التي أثقلت ظهوركم فإنه تعالى كريم بكم رؤوف عليكم يقبل اليسير ويعفو عن الكثير. قال الله تعالى وقوله الحق توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. وقال قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ألا قد أمركم الله في محكم كتابه بالصلاة على نبيه وحبيبه فقال تعليما لكم وتشريفا لصفيه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد. وعلى إمام المسلمين وقائد الغر المهجلين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وعلى سيدة نساء العالمين وبغت خاتم النبيين سيدتنا فاطمة بنت رسول الله. وعلى الحسن المجتبى. والحسين الشهيد بكربلاء. وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى و
و محمد ابن علی و علی ابن محمد و الحسن ابن علی علیہم الصلاۃ والسلام اللهم صل على مولانا صاحب الزمان ما يا صار البدع والطغيان حاتم ابن الشرك والنفاق خطبہ جمعہ اور جیسا کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ یہ ایام عزا کا آخری دن ہے اور ہمارے اور آپ کے گیارہویں امام کی شہادت کی تاریخ ہے. ہم معصومین کے چاہنے والے ہیں. ہم نے دو مہینے آٹھ دن امام کا غم منایا ہے. دو مہینے آٹھ دن امام پر گریہ کیا ہے. آج آخری دن ہے. سوگ اٹھ جائے گا. اب عزیزان گرامی دو مہینے آٹھ دن کے بعد ہم کو اپنے کو ایسے بنا کر رکھنا ہے کہ جب کوئی بھی ہمیں یہ دیکھے تو یہ نہ کہے کہ ابھی تک تو دو مہینے آٹھ دن یہ ماتم مجلس جلوس کر رہے تھے اور اب ان کے کردار کو دیکھو, اب ان کے اخلاق کو دیکھو, اب ان کے اتوار کو دیکھو. تو عزیزان گرامی ہمیں اپنی زندگی کو ایسے رکھنا ہے اور چلانا ہے کہ کوئی انگلی نہ اٹھانے پائے. اور جس طریقے سے ہمارے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اپنے چاہنے والے کے صفات بیان کیے ہیں, صفت بیان کی اپنے چاہنے والے کی کہ میرا چاہنے والا کیسا ہونا چاہیے, میرے چاہنے والے کے اندر کیا کیا خوبی ہونی چاہیے, میرے چاہنے والے کے اندر کیا کیا اچھائی ہونی چاہیے. جب ہمارے اندر غیر اچھائیوں کو دیکھیں گے, خوبیوں کو دیکھیں گے, نیکیوں کو دیکھیں گے تو یقین مانیے, یقین مانیے وہ ہم سے قریب ہوں گے, متاثر ہوں گے. نتیجہ یہ ہوگا کہ جب وہ ہم سے متاثر ہوں گے تو یقیناً وہ سوچیں گے کہ یہ اتنے بہتر ہیں, اتنے اچھے ہیں تو پھر ان کا امام کتنا بہتر ہوگا, ان کا رہبر کتنا بہتر ہوگا, ان کا حاکم کتنا بہتر ہوگا. عزیزان گرامی شیعوں کے صفات فرمان معصوم کی روشنی میں, معصوم کی روشنی میں کیا ہمارے اندر کیا صفت ہونی چاہیے. ہم گھر میں پیدا ہو گئے, شیعہ گھر میں شیعہ کہلائے, ٹھیک ہے, تو کیا یہی کافی ہے؟ اسی حد تک ہمیں شیعہ بن کے رہنا ہے کہ ہمیں ویسے شیعہ بن کے رہنا ہے کہ جیسے ہمارے ائمہ ہمیں چاہتے ہیں, معصومین علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے ہیں؟ عزیزان گرامی شیعہ ہونا ایک ایسا مفہوم ہے جس کے تحت انسان کو بہت سی ذمہ داریوں کو قبول کرنا پڑتا ہے. صرف شیعہ ہو جانا کافی نہیں ہے بلکہ اس کے بعد بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, بہت ہی ذمہ داریاں ہمارے اور آپ کے اوپر عائد ہوتی ہیں جن کا قبول کرنا ہمارے اور آپ کے لیے ضروری اور لازم ہے. اور انہی ذمہ داریوں کو معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے صفات شیعہ کے عنوان سے بیان کیا ہے کہ کیا کیا چیزیں ان کے اندر ہونی چاہیے. دیکھیے عزیزان گرامی
बात इसलिए की जाती है कि ताकि 100% लोग अमल करने लगे ये मुमकिन ही नहीं है, ये मुमकिन ही नहीं है। 50% का ये भी मुमकिन नहीं है। मुमकिन है अगर 1% भी कोई अमल कर ले तो फिर नजात के लिए इंसान के लिए काफी है। मौला फरमाते हैं मैसर बिन अब्दुल अजीज, ये कौन है मालूम है? ये कोई आम आदमी नहीं है, ये हमारे जैसे आम आदमी नहीं है, बल्कि हमारे और आपके पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मशहूर असहाब में से थे। मैसर बिन अब्दुल अजीज मशहूर असहाब, इनका जिक्र इल्मे रिजाल में भी मिलता है। इमाम अलैहिस्सलाम ने मैसर के बारे में एक जुमला इरशाद फरमाया था और वो ये है कि आए मैसर, कई मरतबा तुम्हारी मौत आई लेकिन अल्लाह ने उसको इसलिए टाल दिया क्योंकि तुमने अपने अजीजों के साथ सिले रहम किया है। हम अजीजाने गिरामी, देखिए ये बातें जो है ना बुरी लगने वाली बात नहीं है। अगर ये कोई सोचे कि हम अजीज को काट कर, अजीज को दूर भगा कर, अजीज को अपने से अलग करके सुख और चैन और इत्मीनान की जिंदगी गुजार ले तो कभी नहीं गुजार सकते, कभी नहीं गुजार सकते। इसलिए कि इनसे कत रहमी करने के नतीजे में क्या होगा, उम्र भी कम हो जाएगी, रिस्क भी तंग हो जाएगा, तो बताइए सुकून कहां मिलेगा, इत्मीनान कहां मिलेगा है? जब इनसे जुड़े रहोगे, जब इनसे वाबस्ता रहोगे, तब हमारे और आपकी जिंदगी खुशहाल जिंदगी गुजरेगी। क्यों खुशहाल जिंदगी इसलिए गुजरेगी कि अल्लाह हमारे उम्र में भी इजाफा करेगा और हमारे माल में भी इजाफा करेगा। और माल दुनिया ही जो है जीनत दुनिया की जिंदगी के लिए आसाइश और आराम का सबब है। अगर माल दुनिया ही नहीं होगा, जिंदगी ही नहीं होगी, तो फिर इंसान कहां से अच्छी जिंदगी गुजार सकता है? तो कई मरतबा मौत आई मगर मौत टल गई। क्यों? अल्लाह ने टाल दिया तुम्हारे अच्छे काम की बिना पर, तुम्हारे नेक काम की बिना पर। तुम्हारा नेक काम यह है कि तुम अपने अजीज और अपने अकरबा और अपने रिश्तेदारों के साथ सिले रहमी करते हो। और सुनो, जब तुम्हारा कोई अजीज रिश्तेदार मुश्किल में पड़ जाता है, मुश्किल में पड़ जाता है, तो तुम क्या करते हो? हमारे जैसा मामला नहीं है कि अगर कोई रिश्तेदार मुश्किल में पड़ गया है तो चलो हम दाद कर रहे हैं, देखो नहीं, बल्कि तुम उसकी मुश्किल को हल करने के लिए आगे बढ़ते हो, कैसे भी करके उसकी मुश्किल को हल कर दो। और उसके बाद आगे इमाम फरमाते हैं, इमाम ने फरमाया मैसर, मैं अब तुझे अपने शियों की पहचान बताता हूं। मैसर, अब मैं तुझे अपने शियों की पहचान बताता हूं। अब आप खुद ही फैसला करते जाइएगा, किसी के कहने की जरूरत नहीं। अगर ये बातें ये चीजें मेरे अंदर पाई जाती हों या आपके अंदर या किसी के भी अंदर पाई जाती हों तो उसको समझ लेना चाहिए कि मैं इमाम का शिया हूं, मैं इमाम का चाहने वाला हूं। और अगर ये बातें खुदा ना खासा ना पाई जाती हो, कमी हो, तो उसे अपने तई विचार करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, गौर फिक्र करना पड़ेगा है कि आखिर जो बताया है वो मेरे अंदर चीजें पाई जाती है नहीं पाई जाती है। अगर पाई जाती है तो माम का चाहने वाला माम अशिया हूं, और नहीं पाई जाती तो कोशिश करना बहरहाल जरूरी है। तो जब इमाम ने मैसर से कहा कि मैं अपने शियों की निशानी बताऊं, पहचान बताऊं, तो मैसर कहते हैं कि मौला मेरे मां बाप आप पर कुर्बान, मेरे मां बाप आप पर कुर्बान हो जाए, आप बताइए कि वो निशानी क्या है, वो अलामत क्या है। कहा सुनो, हमारे शिया वो है ना जो मजबूत किला की तरह होते हैं। मजबूत किला काहे के लिए बनाया जाता है? एक जो किला बनाया जाता है, बहुत बड़ी बिल्डिंग बनाई जाती है, मजबूत, न जाने कितने लोहे डाल के उसमें और मसाले डाल के बनाए, मजबूत क्यों? ताकि कोई दुश्मन हमला ना करने पाए ना,
उसमें रहने वाला जो है महफूज रह सके ना। इसीलिए तो कहते हैं कि मेरा शिया जो है ना वो क्या है मालूम है, मजबूत किला है। इसका मतलब क्या है मजबूत किला है? कहते हैं कि मेरा शिया वो है कि जिस पर दुश्मन की तबलीग असर नहीं करती। मेरा शिया वो है कि लाख दुश्मन तबलीग करता हो, लाख अपने हिसाब से अपनी तरफ खींचना चाहता हो, लाख अपनी तरफ उसे तरगीब दिलाता हो कि कैसे भी वो मेरी तरफ आ जाए, तो मजबूत किला है। दुश्मन की तकरीर, दुश्मन की तबलीग उस पर बिल्कुल असरअंदाज नहीं होती। अब अजीजा निगरामी मजबूत किला से ताबीर दी है। अब हमें सोचना है, अब हमें गौर करना है, हमें फिक्र करना है। ये हमारा और आपका काम है। और मैं सर सुनो, मेरा शिया जो है ना वो अमानतदारी से उसका सीना लबरेज रहता है, भरा रहता है। और मेरा शिया साहिब अकल होता है, बेवकूफ नहीं होता, मतीन होता है, संजीदा होता है, तदब्बुर करने वाला होता है, गौर खौज करने वाला होता है, फिक्र करने वाला होता है। ऐसा नहीं होता कि हर आंधी के पीछे वो उड़ जाने वाला हो, चल देने वाला हो, हर एक आवाज देने वाले के पीछे दौड़ जाने वाला हो। नहीं, गौर करने वाला होता है, फिक्र करने वाला होता है, तदब्बुर करने वाला होता है। और मेरा शिया वो है कि जो हमारे राज को कभी फाश नहीं करता, हमारे राज को दुश्मनों से नहीं बयान करता, हमारे राज को महफूज रखता है, अमानत समझता है, अमानत। और मेरा शिया पहचान बताइए है, देखने में सूखा झूरा लगता है बिल्कुल। मेरा शिया देखने में तो बहुत सुखेला लगता है, कमजोर दिखाई देता है, ऐसा लगता है बहुत रुका हुआ है, बड़ा सख्त है। नहीं, देखने में लगता है जरूर, देखने में वो जरूर लगता है। जब वो रात की तारीकी में अल्लाह की बारगाह में खड़ा होता है तो आलम यह होता है कि वो रहमान होता है, और जब वो दिन में दिखाई देता है तो शेर की तरह झपटता है। किसी भी दुश्मन को अपने करीब में ठहरने नहीं देता। और मेरे शिये अशिया की अलामत और निशानी यह है कि उसके अंदर कभी रियाकारी नहीं होती, दिखावे का अमल नहीं होता। जो अमल होता है वो काहे के लिए होता है? वो अल्लाह के लिए होता है, अल्लाह के रसूल के लिए होता है। और मेरा शिया सख्त मिजाज नहीं होता, तुंद मिजाज नहीं होता कि बात बात पर वो गुस्से होने लगे, बात बात पर वो झगड़ा करने लगे। नहीं, नरम मिजाज होता है। और उसके बाद कहते हैं कि जो मेरा शिया अलामत बताई है मेरे शिये की, कहते हैं इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम के, मेरे शिया के अंदर मौला अमीरुल मोमिनीन इमाम जाफर सादिक की खूबियां पाई जाती हैं। खूबियां पाई जाती हैं। आलम यह है कि मेरे शिया जो दुश्मनों से भी मोहब्बत करते हैं, ऐसा नहीं है कि दुश्मन है तो इसे कर, उससे भी मोहब्बत करते हैं। और हमारे शियों ने अपने अंदर दो मुख्तलिफ हालतों को अजमा किया है, जमा किया है। ऐसे है हमारे शिया, अगर उनको रात, अगर कोई उनको रात की इबादत में देखे, अगर उनको रात की इबादत में देखे कि जब पूरी दुनिया आराम कर रही है, बिस्तर पर है, और ये अल्लाह की बारगाह में आकर किस तरीके से मुनाजात करते हैं, किस तरीके से अल्लाह की बारगाह में फरियाद करते हैं, जब रात में इनको इबादत में देखेंगे ना तो कहेंगे ये बहुत बड़े जाहिद हैं, ये बहुत बड़े इबादत गुजार हैं, ये बहुत बड़े अल्लाह वाले हैं, और ये सबसे अच्छे आदमी हैं। जब देखेंगे तो सबसे अच्छे आदमी हैं। आलम ऐसा है कि उनके हाथ पैर नहीं है। क्या मतलब हाथ पैर नहीं है? अगर हाथ पैर का कोई होता है, हाथ पैर का हो नहीं होगा तो चल पाएगा? नहीं चल पाएगा।
हाथ पैर नहीं है, मसला यह है कि उनके हाथ पैर से किसी को नुकसान नहीं पहुंचेगा। समझा कि चलो उन्हें खौफ हो कि इनसे हमसे नुकसान पहुंचेगा, इनके हाथ और पैर से किसी को नुकसान नहीं पहुंचेगा। लेकिन जब इन्हीं को, इनको जब दिन में वही देखेगा तो ये मालूम है ये समाज और माशरे के काम के लिए ऐसा दौड़ेंगे कि जैसे शेर दौड़ता है। इस तरीके से ये मेरे चाहने वाले हैं, मेरे शिया हैं, कि जब रात में आते हैं तो देखने में जाहिद परहेजगार अल्लाह वाले, इनसे अच्छा कोई इंसान नहीं, और ऐसा लगता है कि जिनके इनके हाथ पैर नहीं है। लेकिन यही जब दिन में आप इन्हें देखेंगे तो समाज और माशरे के काम में ऐसा दौड़ेंगे कि जैसे शेर दौड़ता है। अज़ीज़ान गिरामी, अब आप समझिए कि शिया की अजमत और शिया का मकाम क्या है। याद रखिए अज़ीज़ान गिरामी, हमारे और आपके छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, शिया बस बात वक्त हो रहा है, शिया वो के जो अच्छे काम करते हैं, वो शिया नहीं है कि जो बुरा काम करे। बुरे काम से रुक जाते हैं, हमेशा वो अच्छे काम को अंजाम देते हैं। उनकी नेकियां जाहिर होती हैं, वो क्या करते हैं मालूम होती है। और हमेशा वो जो कोई भी काम करते हैं, कैसा भी काम करते हैं मालूम है, तो उनके जहन में, उनके दिमाग में ये जो मेहनत की है ना, उसका नतीजा, उसका आज्र ना आपसे चाहिए, ना हमसे चाहिए, ना आपसे चाहिए। उनके दिलो दिमाग में इस अपनी मेहनत का जो नतीजा और जो समरा वो हासिल करना चाहते हैं, किससे? अपने परवरदिगार से। ये नहीं कि मेरे अमल को कोई देखे, नहीं, वो अपने परवरदिगार के लिए करते हैं। और उनके दिलो दिमाग में ये बात होती है, मुझे ये आज परवरदिगार आलम से चाहिए। और ये कौन है? जो अमल खैर की तरफ दौड़ कर जाने वाले हैं। नेक काम कहीं भी सुन लेते हैं कि नेक काम है तो वहां रुकते नहीं कि अभी जाएंगे बाद में, पहले वो दौड़ते हैं। अब मासूम फरमाते हैं देखिए कि जो अल्लाह, जो भी अजर काम करता है उसका हुसूल, उसका अजर, उसका इनाम किसे चाहिए? अल्लाह से चाहिए। और अमल खैर के लिए वो दौड़ते हैं, नेक काम करने के लिए वो सबकत ले जाते हैं। इमाम फरमाते हैं यही लोग हमसे हैं और हम इनसे हैं। अब आप सोचिए, यही हमसे है और हम इनसे हैं, और इनकी वापसी भी जो होगी वो हमारी तरफ होगी, इनकी वापसी जो होगी हमारी तरफ होगी। और सुनो, इनका मकाम कहां होगा, इनकी मंजिल कहां होगी, इनकी जगह कहां होगी? मासूम फरमाते हैं जहां हमारी जगह होगी वहीं इनकी जगह होगी, जहां हम होंगे वही ये होंगे। अब आप अंदाजा लगाइए, अब आप सोचिए अज़ीज़ाने गिरामी के हमारे अंदर कितनी खूबियां पाई जा रही हैं, हमारे अंदर कितनी अच्छाइयां पाई जा रही हैं। ये जो मासूम ने बताई है वो तमाम चीजें हमारे अंदर पाई जाती है, नहीं पाई जाती हैं। वाकई हम शिया कहलाने के हकदार हैं या नहीं, ये हमें खुद फैसला करना है। बस अज़ीज़ाने गिरामी, वक्त हो गया, और चूंकि आज अय्याम अज़ा की आखिरी तारीख भी है और हमारे और आपके 11 इमाम की शहादत की तारीख है, बस दो चार जुमले सुन लिया जाने गिरामी। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, हमारा जमाने का इमाम आज यतीम हो गया, आज यतीम हो गया, आज बिन बाप के हो गया। अज़ीज़ान गिरामी, रोने वालों, जब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम को जहर दिया गया और इमाम के जिस पे जब जहर असर करने लगा, तो इमाम का एक चाहने वाला था जो इमाम के पास मौजूद था, इमाम से, इमाम कहता है कि मौला ने मुझसे कहा कि मुझे जहर दिया गया है और सुनो, अब मेरी मौत का वक्त करीब आ गया है, जब मैं तुमसे पानी मांगूं
तो मुझे पानी दे देना, आवे मुस्तलगी मांगू तो तुम्हें दे देना। वो कहता है कि इमाम ने इतनी गुफ्तगू की और थोड़ी देर के बाद मैंने देखा कि इमाम की हालत बदलने लगी, इमाम की हालत मुतगैर होने लगी। इमाम ने पानी मांगा, मैंने पानी हाजिर कर दिया। इमाम ने कहा अभी उसका वक्त नहीं आया है, अभी खालिस पानी ले आओ। खालिस पानी इमाम की बारगाह में दिया, पेश किया। इमाम ने वजू किया, अल्लाह की बारगाह में इबादत की, नमाज अदा की, मुनाजात की। कहता है कि थोड़ी देर के बाद इमाम बिस्तर पर लेट गए, इमाम की हालत बदलने लगी, इमाम की हालत बिगड़ने लगी कि इमाम ने मुझसे पानी मांगा, आवे मुस्तलगी मांगा, मैंने ले जाके इमाम को पेश कर दिया और इमाम के हाथ में मैंने जाम दिया। इमाम ने मुंह से लगाया मगर हाथ में इतना राशा था कि इमाम पानी ना पी सके, पहले तो कलीज के हवाले कर दिया। हार मारे अल्लाह रोने वालों, इमामे जमाना के लिए भी बहुत बड़ी मुसीबत है। अजब नहीं मेरा मौला करबला का रुक कर गया आवाज दे, जत्ते मजलूम आप भूखे प्यासे इस दुनिया से गए तो मेरा बाबा भी प्यासा दुनिया से गया। जज़ाकुम रब्बकुम खैरा जज़ा। हार बाब अज़ा रोने वालो, इमाम ज़माना को कुर्सा देने वालो, इमाम इस दुनिया से रुख्सत हो गए। इमाम का जनाजा उठा मगर अज़ीज़ाने गिरामी इमाम ज़माना के मसाहिब भी करबला के मसाहिब से मिलते जुलते हैं, इसलिए कि करबला में बादशाह हज़रत हुसैन बेटा मौजूद था मगर बाप को गुस्ल न दे सका, कफन न पहना सका, बाप की मैयत को दफन न कर सका और जलती हुई जमीन पर बेगौर दफन छोड़कर करबला से कूफे की तरफ कूच कर गए। लेकिन मौला मौला जाहिर बजाहिर न सही बाजा सही, आपने अपने वालिद को गुस्ल दिया, कफन पहनाया और वक्त आखिर जब जनाजा तैयार हो गया और जाफर आकर खड़े हो गए, आपने हटाकर कहा ये मेरा हक है, आपने नमाज़े जनाजा भी पढ़ा दी और मौला आपके बाप का जनाजा भी उठा। अज़ीज़ाने गिरामी तारीख़े इस्लाम में मिलता आले मोहम्मद के घराने में हुआ ही जनाजा ऐसा है कि जिस जनाजे में इससे ज्यादा किसी जनाजे में भीड़ नहीं थी, सारा शहर मौजूद, सारा आम खास सब मौजूद। इमाम को ले जाकर अरे बाप के पहले में दफन कर दिया। हार बाप ये आखिरी हसन है, आलमे गुरबत सही, आलमे गुरबत सही, मगर बाप का पहलू नसीब हो गया। लेकिन हार वो हसन फातिमा गालार, अरे जिसका जनाजा वतन में उठा मगर न बाप का पहलू मिला, न नाना के पहलू में दफन हो सके, बल्कि तीरों में बारिश होना शुरू हो गई। जज़ाकुम रब्बकुम खैरल जज़ा। हार बाब अज़ा आखिरी अय्याम है, चंद घंटे और बाकी है। अज़ीज़ाने गिरामी ये काले कपड़े उतर जाएंगे, ये जो रौनक है ये खत्म हो जाएगी, हमारा इमाम हमसे रुख्सत हो जाएगा मौला की बारगाह में। कर मौला अरे हक्के गिरिया अदा ना हो सका, ए मेरे मौला माफ कीजिएगा, जिस तरीके से मातम करना चाहिए ना कर सके, जिस तरीके से मेहमान नवाजी करना चाहिए था ना कर सके, ए मेरे मौला माफ कीजिएगा। हार बाबा दो जुमले सुन लीजिए, वो काफिला जो 28 बजे को निकला था ना वो मदीने पहुंचा है, मदीने जब मदीने के करीब पहुंचा तो काफिले को रोक दिया गया, काफिले पे रोक दिया गया, तफसील नहीं पढ़ूंगा, काफिले को रोक दिया गया, बशीर को भेजा गया अरे जाके मदीने में खबर कर दे कि जो 28 रजब को काफिला निकला था वो वापस आ गया है। जोग दर जोग लोग आला शुरू हो गए,
हार बाब अल्लाह हुसैन का मातम हो रहा है, हुसैन पर गिरिया हो रहा है, हुसैन का मातम हो रहा है। जैनब है, सैयद सज्जाद है, मोहम्मद हनफिया है। अरबाब अजा जब मोहम्मद हनफिया इमाम सज्जाद को देखते हैं और दौड़कर गले लगा लेते हैं तो मेरा मौला सीने पे हाथ को रख कर कहता अच्छा चला जरा इस दर्द और जब जुमला कहा था बेटा बाबा के जाने के बाद तुम भी भूल गए, मुझे सुनना था कि मेरा इमाम तड़प गया, तड़प के कहा चला जरा गौर से तो देखिए, अब जो गौर से देखा तो क्या देखा, अरे गले में ताव के निशान बाकी, बर्दाश्त ना हो सका, गश खाकर जमीन पर गिर गए। जज़ाकुम रब्बकुम खैर जज़ा। हार बाबे आखिरी बात है, रोने वालों करबला वालों को पुरसा दे दीजिए। आखिरी बात है, काफिला है। अब अजीजा ने गिरावी सुने, ज़ैनब है ज़ैनब, अब कहती है कि मुझे रोजे रसूल पर ले चलो, बस ज़ैनब तमाम वक्त हो गया, रोजे रसूल पे मुझे जाना है। ज़ैनब ज़ैनब रसूल के रोजे पे जा रही है। आप तसव्वुर कीजिए कि रोजे रसूल को कितनी मर्तबा जलजला आया है, जरूर रसूल कब्र रसूल कितनी मर्तबा हिली है। और मौजा पहला मौका वो है कि जब फातिमा का जनाजा उठा रोजे रसूल को जलजला। और मौजा दूसरा मौका वो है कि जब हसन के जनाजे पर तीरों की बारिश हुई रसूल के रोजे पे जलजला आया। और तीसरा मौका वो है कि जब हुसैन की शहादत सुनकर उम्मे सलमा रौज़े रसूल में आई। चौथा मौका ये है कि ज़ैनब आई है रौज़े रसूल में और फरियाद करी नाना आपकी नवासी सफर से वापस आ गई है, नाना आपकी नवासी बड़े मसाइब झेल कर आई है। ए नाना, अरे राम के नवासे को करबला में छोड़ कर आई हो। ए नाना, अरे अली अकबर को करबला में छोड़ कर आई हो। ए नाना, अरे जितने मरते सब करबला में शहीद कर दिए गए, सिर्फ सैयद सज्जाद इमाम मोहम्मद बाकर बाकी है। बजर बाब अजा सुने, ज़ैनब है दुखी मारी, ज़ैनब है जिसने करबला से शाम और शाम से कूफा, कूफे से मदीने का सफर करके जब रोजे रसूल में आई है तो मर्दवार लाला को मुखातब करके कहती लाला लाला आपकी बेटी सफर से वापस आ गई है। और दस्तूर भी है कि जब कोई सफर पर जाता है तो कुछ ना कुछ तोहफे लेकर आता है, कुछ तहायब लेकर आता है। बस एक कह के ज़ैनब ने एक कटरी को खोला और एक कुर्ता निकाला। अरे बाबे अजा, खून आलूद कुर्ता, अली असगर का खून आलूद कुर्ता निकाला, कब्र रसूल पर रख दिया। बस एक मर्तबा ज़ैनब ने एक फटे हुए कुर्ते को निकाला, जगह जगह छेद था, अरे हुसैन का कुर्ता था, ज़ैनब ने कब्र रसूल पर रखा। अरे कब्र रसूल पर रखना था, एक मर्तबा रहे रसूल हिलने लगी, आवाज आई ज़ैनब, अरे हटा दो वरना कयामत आ जाएगी। ए नाना, अगर ना महरमों का मजबूर न होता तो ज़ैनब चादर फेर के बाजुओं को दिखा देती। ए नाना, अरे रीसमान बांधे गए, नाना बड़े कोड़े मारे गए, नाना बड़े तुरे मारे, बड़े तो وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ الْقَلْبِ يَنقَلِبُونَ إِلَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ।
پروردگار محمد والے محمد کے واسطہ ہماری اس مختصر سی عبادت کو قبول فرما. پروردگار محمد والے محمد کے واسطہ ایام عزا کا آخری دن ہے میرے مالک میرے معبود, ہماری زندگی کا آخری دن نہ قرار دینا. پروردگار اگر تو نے فیصلہ ہی کر لیا میرے مالک میرے معبود تو ہماری ان عبادتوں کو قبول فرما. پروردگار محمد والے محمد کے واسطہ ہے میرے مالک میرے معبود, جہاں جہاں بھی مومنین آباد ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. میرے مالک میرے معبود ہمارے گناہ نے کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما, ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما. اے میرے مالک اے میرے معبود مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما, علماء و مومنین کی حفاظت فرما. پروردگار محمد والے محمد کا واسطہ اے میرے مالک, ان آنسوؤں کو رومال سیدہ میں جگہ عنایت فرما. اے میرے مالک اے میرے معبود محمد والے محمد کا واسطہ, ہمیں ایسے دنیا میں رکھنا کہ جیسے کہ آل محمد چاہتے ہیں. اے میرے مالک اے میرے معبود ہمارے عمل سے ہمارے زمانے کے امام کو راضی فرما, راضی فرما. ہمارے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما. اپنی آخری حجت حضرت حجت کے ظہور میں تاجیل فرما, ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العلی العظیم, صدق علی رسوله الکریم.